बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज मैं गंज लाइव पेशावर से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों, आज की मुख्तसर सी वीडियो में रिव्यू करेंगे रशियन बेकाल MP155 सेमी ऑटोमेटिक शॉटगन के बारे में। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये काफ़ी खूबसूरत शॉटगन है बेकाल कंपनी की, जो कि काफ़ी मकबूल है दुनिया भर में। ये क्लाशनकोफ कंपनी बनाती है बेकाल, और क्लाशनकोफ एक ही कंपनी है। यहाँ पर आपको बेकाल लिखा हुआ मिल जाएगा इसके रिसीवर के ऊपर। और ये सेमी ऑटोमेटिक गैस ऑपरेटेड शॉटगन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेड इन रशिया लिखा हुआ है, नीचे इसका सीरियल नंबर लिखा हुआ है। दोस्तों, यहाँ पर एक बात आपको बता दूं कि इसके सीरियल नंबर में आप देख सकते हैं सबसे पहला हर्फ जो लिखा हुआ है 21-155। तो ये 21 जो है ये डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है, यानी 2021 मॉडल है। यहाँ पर 20 भी लिखा होता है, 2020 मॉडल भी इसमें आता है। इसके अलावा इसमें आपको 2017-18 मॉडल में मिल जाएंगे। तो ये वालनट वुडन स्टॉक के साथ आती है, काफ़ी खूबसूरत और पायदार शॉटगन है। तो दोस्तों, यहाँ पर इसका चैम्बर भी चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं चैम्बर खाली है, और ये सेमी ऑटोमेटिक गैस ऑपरेटेड 12 बोर की शॉटगन मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो कि शिकार के लिए और सेफ्टी पर्पस के लिए बहुत ही ज़बरदस्त शॉटगन है। यहाँ पर इसमें आप कार्ट्रिजेस लोड कर सकते हैं 12 बोर के। तो दोस्तों, इसके ट्यूब मैगजीन में 4+1 कार्ट्रिजेस आते हैं, यानी 5 राउंड इसमें आप लोड कर सकते हैं। ये इसका सेफ्टी का ऑप्शन आप देख सकते हैं, यहाँ से इसको आप लॉक अनलॉक कर सकते हैं। तो काफ़ी खूबसूरत पायदार और लाइफ टाइम चीज़ है। इसके बारे में आपको अपडेट देना थी। ये वालनट बट स्टॉक के साथ आती है। इसके पीछे आप देख सकते हैं रबर पैड भी लगा हुआ है रिकॉइल को कंट्रोल करने के लिए। और दोस्तों, इसके अलावा इसकी ग्रिप में और इसके 4 हैंड गार्ड में आप देख सकते हैं चेकरिंग भी की गई है काफ़ी खूबसूरती से, जो कि काफ़ी अच्छा डिज़ाइन भी प्रोवाइड कर रही है। और दोस्तों, अगर इस शॉटगन की बैरल की बात करें तो इसकी बैरल की लेंथ जो है ये 28 इंच है, और इस शॉटगन का ओवरऑल लेंथ जो है ये 49 इंच बनता है तकरीबन। और अगर इसकी वज़न की बात करें तो तकरीबन 3300 ग्राम इसका वज़न है। तो दोस्तों, फ्रंट से इसकी बैरल भी आप देख लें, इसके साथ डिफरेंट साइज़ के चोक्स भी आते हैं इसके बॉक्स में। तो दोस्तों, शिकार के लिए काफ़ी ज़बरदस्त शॉटगन है। और वीडियो शेयर करने का मकसद आजकल इसके प्राइसेस के बारे में अपडेट देना थी आपको। आजकल मार्केट में इसकी कीमतें काफ़ी बढ़ गई हैं, तो इसकी कीमत भी मैं आपको बता देता हूँ वीडियो में। तो दोस्तों, इसकी कीमत के बारे में अपडेट आपको देता हूँ, लेकिन सबसे पहले आप इसका रिसीवर चेक कर लें। इसके ऊपर आप देख सकते हैं आपको रेल दी गई है, इसके ऊपर आप स्कोप वगैरह रेड डॉट वगैरह भी लगा सकते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन है। अब इसकी कीमत आपको बता देता हूँ। दोस्तों, आजकल इंपोर्ट की मार्केट में इसकी कीमत 2,20,000 से लेकर 2,50,000 रुपए तक चल रही है। लेकिन दोस्तों, इसकी कीमतें जो हैं ये मॉडल पे भी डिपेंड करती है कि कौन सा मॉडल है, 2020 है, 2021 है। उस हिसाब से इसकी कीमतें भी अप डाउन होती रहती है। मार्केट में मुख्तलिफ कीमतें चल रही हैं। तो दोस्तों, इसके साथ ही मैं आज की वीडियो ख़त्म करता हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में मैंने आपको बेकाल MP155 रशियन मेड सेमी ऑटोमेटिक शॉटगन दिखाई है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों, अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लें। जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आइंदा भी ऐसी वीडियोज़ देखने का मौका मिल सके। अब आपसे इजाज़त चाहूँगा, अपना ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।